आज हमने मंगाया है एक बहुत ही यूजफुल गैजेट। तो चलिए इसे फटाफट से अनबॉक्सिंग कर लेते हैं। चलो ओहो, तो यह शूज रैकर जो घर में बिखरे हुए शूज को एक साथ रखने में मदद करता है। तो चलिए इसे फटाफट से इसे बना लेते हैं। इसे यूज करने के बाद इसका क्वालिटी तो मुझे बहुत ही खराब लगा, लेकिन इसका प्राइस के हिसाब से इसका क्वालिटी ठीक है, जिसको मैंने मीशो से 307 रुपए में खरीदा था। और ऐसे मस्त मस्त गैजेट देखने के लिए नीचे टेक ग्राउंड को सब्सक्राइब भी कर लो।